हेलो दोस्तों, आज हम आपको दिखाएंगे नए नए टॉयज़ जिसमें हैं नीला और लाल हेलीकॉप्टर और बहुत सारे जानवर जिनको हम ट्रक में भर करके हम ज़ू ले करके जाएंगे। तो चलो चलते हैं। वाओ, देखिए टाइगर, ये टाइगर है इस ट्रक में। फिर हमारे पास है रेड लायन, वाव। फिर हमारे पास है जेब्रा, ये जेब्रा है, वाव वेरी नाइस। फिर हमारे पास है बुल, रेड बुल, देखिए वाव रेड बुल। फिर हमारे पास है ऊंट, देखिए ऊंट, वाह वेरी नाइस, ये है हमारा ऊंट। फिर है हमारे पास जिराफ, देखिए दोस्तों ये है जिराफ, वाह। और भी यहाँ पर बहुत सारे जानवर हैं, जैसे कि ये है हिरन, वाह कितना प्यारा है, वेरी नाइस। फिर हमारे पास है वाइट हाथी, जो कि अभी पिंजरे में है, सफेद हाथी, वेरी नाइस, वाह। और है सफेद तेंदुआ, जो कि होता है बहुत बड़ा जानवर।